बाबे रेस छक ली है। हाय बाबा जी ग्रीन 260 ऐशा बस बंदे बाबे का काम वेखो तुम। इस वीडियो वेखियो लाइक एक बाबे वास्ते जरूर कर दिया। वीडियो बना बना के ओए हमारे तकदा पोर्शन होता टैंकर आ गए। माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत बम्पर लवाए उन्हें, शौक न लवाए ने बम्पर। रैंप की चढ़ाई जी 15 फुट होनी है तकरीबन।